सलामुअलैकुम। जिन्ने भाई, जिन्ने भाई, वालेकुम হ্যাঁ, আসসালামু আলাইকুম আদিল ভাই। সালাম, কেমন আছেন? এই তো আছি আলহামদুলিল্লাহ, কেমন আছেন? ভালো বাচ্চা কাচ্চা ভাবি কেমন আছে? আছে, ভালো আছে। আর কোন জয়েন্ট ভাই নাই? না, এখনো দেখতে হয় নাই। আর কোন জয়েন্ট ভাই নাই? সালামু আলাইকুম সৌরভ। অন্য কেউ জয়েন হয়নি? ম্যাম কি আড়াই গেছে নাকি? না, এখন আসে নাই। ফ্রাইডেতে পাকিস্তানে একটু সমস্যা হয়, তোমার পরে সৌরভ কেমন আছিস? এই তো আলহামদুলিল্লাহ। কি অবস্থা ফাইদুল ভাই, কি অবস্থা? এই তো ভালো, সৌরভ দা ভালো আছে? রকনুজ্জামান ভাই কেমন আছেন? আলহামদুলিল্লাহ ভাই, আল্লাহ অনেক ভালো রাখছে, আলহামদুলিল্লাহ। হ্যাঁ ভাই, খাওয়া দাওয়া হয়েছে তো ভাই? অফিসে আছে তো? কেমন আছে? অনিমেষদার তো কোনো খবর নাই এখন। মাঝে মাঝে অনিমেষদার ডায়লগ শুনে তোমার আসি পাই। অনিমেষ ভাই কি হয়েছে? উনি কি অসুস্থ? ওনার ওনার ইউরিনারি ব্লাডারে স্টোন ছিল, সেটাকে রিমুভ করা হয়েছে। আপনি এত বড় বই লিয়ে কি করেন? কি পড়ায়, কোথায় পড়ায় জানি না তো, বসতেছি। কি বই দিয়ে পড়াইছে গতকালকে? এটাই পড়াইছে, সত্যিঞ্জার দিয়ে পড়াইছে। কত পেজ, কত চ্যাপ্টার? মাইক্রোবায়োলজি দেখেন, মাইক্রোবায়োলজি প্রফেসরটা মেবি আলাদা, আই এম নট শিওর, মাইক্রোবায়োলজি প্রফেসরটা আলাদা। বলছি না, বলি না, যোগাযোগ নেই। এক গ্রুপ করতে বসে না, সব হচ্ছে পড়াশোনা। আমি আজকে আধা ঘন্টা ক্লাস করবো, তারপর আর পারবো না। কেন, কোথাও যাবেন না? হ্যাঁ না রে ভাই, ওই যে গত সপ্তাহে বাবা মারা গেল না, ওখানে আজকে ওই একটা মসজিদে দোয়ার আয়োজন করা। আসর বাতাস 4টার ভিতরে যেতে হবে। যতক্ষণ সম্ভব ততক্ষণ করবেন। রাকিব ভাই, হ্যাঁ সালাম আলাইকুম ভাই। অফিসে অফিস করতে আসে কি করতেছেন এসব? হ্যাঁ, তুমি অফিসে আসে এসব কি হচ্ছে? অফিস থাকে দিই, লেখা লেখা পড়ি হচ্ছে। ঘুমাচ্ছিলাম, হঠাৎ দেখি 3:30 বাজে গেছে। তুমি কই, অফিসে? হ্যাঁ। তুমি কি করো অফিসে? চলে গেল ম্যাডাম, কি জানি খুঁজতেছে। মাইদুল ভাই, ওটা কি বই?
হ্যাঁ এত মোটা বই মোটা আমি কি করবো, ওটা লেনিনজারের বই না? ওরে আল্লাহ রে, এই বই পড়ে কি পরীক্ষা দেওয়া লাগবে? হ্যাঁ ওই বইটার কোন পেজ থেকে পড়ায় কি পড়ায় আমার আসলে কোনো নলেজ নাই, খুঁজতেছিলাম পাই নাই কিচ্ছু। ম্যাডাম লাইনে আসতেছে, কোন দিক থেকে দিব? ম্যাডাম মনে হয় হসপিটালে আর মারে নিয়ে রয়েছে। আজকে ক্লাস না করলে তো চলতো। আসসালামু আলাইকুম ম্যাম। মেবি নাও ফিল নাও ম্যাম, আর ইউ ইন হোম অর হসপিটাল? আই এম ইন দ্য হসপিটাল ম্যাম। কাল সে আজ সিটি আজ সিটি স্ক্যান আমি নিয়ে মদার করব, তো প্লিজ প্রে ফর হার। अगर आप चाहे तो आज के क्लास आप कैंसिल कर सकते हैं। मैम आई एम सेइंग यू कैन मैम अगर आप चाहे तो आज की क्लास आप कैंसिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग बाद में कर लेंगे। I can't hear, it's a network problem I think. Hello मैम, can you hear me? Yes, now I can hear you. मैंने बताना चाहता हूँ कि अगर आप चाहे तो आज के क्लास जो है वो आप कैंसिल कर सकते हैं, हम लोग बाद में कर लेंगे। नो, मैंने बस एक्चुअली तो एकदम से टेस्ट बता दिया था, इस वजह से रुकना पड़ा मुझे, और मैं भी क्लास टाइम पे हूँ। मैम हम लोग इसलिए बता रहे हैं कि आप हॉस्पिटल में हैं, आपको मम्मी हॉस्पिटल में है, तो उसका कोई डिस्टरबेंस ना हो, इसलिए हम लोग बता रहे हैं कि आज की क्लास आप कैंसिल कर सकते हैं। No problem. So I don't know when I will get back to home. So I don't want that all of you are suffer from my side. No, it's okay, bacha. Bas class lo jaldi se, theek hai? Kuch samajh mein nahi aaye to puch lena. Theek hai, bas thoda cooperate karna mere saath. Obviously, ma'am. So, ma'am, aap log, hum log a bolna पसंद करेंगे कि आप आज के क्लास जो शॉर्ट में कर लें। देखो जितना मैंने अभी टारगेट रखा है मुझे उसमें कवर करना है, ठीक है? और अभी टाइम हो रहा है यहाँ पे 2:40 हो रहे हैं, और तकरीबन 3:30 to 3:45 पे मेरी मदर को ले जाएंगे टेस्ट के लिए, तो उससे पहले मुझे उस टाइम की ड्यूरेशन में मुझे अपना पूरा लेक्चर कम्प्लीट करना होगा। ठीक है, ओके। So ma'am, let's start. Yeah, okay. One thing more. Here I don't have your attendance register. So in the next class, kindly mujhe inform kar dena kaun kaun register hai, agar mere zen se nikal jaye. Waise zen mein to hain jo jo students hain yahan par. Sure ma'am. Okay. So let me show you first.
So all you have forget this screenshot? Yeah, ma'am. Yes, I get it, ma'am. My two fifth meals. So far, what's up? It's a chapter 3, okay? And just check this. Do you have this page? Gas vacuole, glycocalyx, inclusion bodies. Do you have? Yeah. Yes, ma'am. Just in the starting. Yes, ma'am. Yeah. Hmm? Yes, what do you have? What's the definition? Sorry? Please tell me all you have this page, like in which definitions is written, like bacillus capsule and coccus and spore, chapter glossary, glossary. Hmm? Do you have? Yeah. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Like in the first one is the gas vacuole, glycocalyx, inclusion bodies, lipopolysaccharide, nucleide. Hmm? So after my class, in this week, you just learn these definitions and whatever I give you a lecture and just study, just go through that, okay? Okay. And after class, you may study this. And if whatever you don't understand, then you will ask in the next class. Okay. So, as we here we are talking about the prokaryotic cell structure. So we studied like in the previous. Shape, arrangement, and sizes like cocci and bacilli. We have studies like a rod shaped. Hmm? Yeah. We have studied yesterday like rod shaped organisms and bacilli. So okay, so as we studied in the this after class, okay, like shape arrangement, and I have told you the yesterday class, okay. I have told you in the yesterday class, you will study, and if you will not understand anything, then you may ask the next class. So today we are studying like cell structure. Okay, cell structure. It's a prokaryotic cell and eukaryotic cells. Okay, cell structure. So prokaryotic cell organization. So prokaryotic cells are morphic, जो मैं पढ़ रही हूँ ना इसको हाईलाइट भी करते रहना,
ओके ये मैंने सेलेक्टेड आप लोगों के लिए निकाला था पढ़ के और इसको हाईलाइट कर लेना. प्रोकैरियोटिक सेल्स आर मॉर्फोलॉजिकली सिंपलर देन यूकैरियोटिक सेल्स बट दे आर नॉट जस्ट सिंपलर वर्जन ऑफ यूकैरियोट्स. Although many structures are common of both cell types, like the major prokaryotic structure and their function are summarized. So, and in the next paragraph, as you say, watch it like. As we like prokaryotic cells usually just highlight this this paragraph. Prokaryotic cells usually are bound by a chemically complex cell wall which covers the plasma membrane. So the plasma membrane is in turn surround the cytoplasm and in cortex. So prokaryotic cells mein dekho kya cheez hoti hai, cell hota hai, cell ek hota hai. उस सेल के अंदर आउटर जो मेम्ब्रेन होती है वो होती सेल वॉल. ओके द आउटर लेयर इज द कॉल्ड द आउटर वॉल इज द इज कॉल्ड द सेल वॉल. अंडरस्टैंड? यस मैम. ओके द आउटर वॉल इज द सेल वॉल एंड इनसाइड द सेल वॉल इज द सेल मेम्ब्रेन. ओके यस एंड इनसाइड द सेंटर सेल many like granules and like cytoplasm, ribosomes, nucleus, food vacuole, like something like, yes, it is present in the cell. Okay? Yeah. आप सबको पता है चीज का इतना है obviously इसी होगी बात. तो prokaryotic cells में क्या होता है chemically complex cell wall होती है. इसकी जो cell wall होती है prokaryote की वो complex होती है जो कवर करती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन को जिसको हम सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं. ठीक है सेल मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक ही बात है. सेल वॉल के अंदर जो लेयर होती है वो सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है. हाँ हाँ सेल मेम्ब्रेन होती है. अच्छा सेल वॉल का क्या फंक्शन होता है वो जो एक्सटर्नल कोई प्रेशर होता है कुछ ऐसी चीज आती है जो सेल पे अटैक करती है उसको प्रोटेक्ट करती है. ठीक है हाँ और जो इंटरनली सेल सेल के अंदर जो जितने कंपोनेंट्स होते हैं उसको प्रोटेक्ट करता है सेल वॉल. सो द सेल द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज टर्न सराउंड द साइटोप्लाज्म सप्लाइड ऑब्वियसली साइटोप्लाज्म इनसाइड द सेल. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज सराउंडेड इन द साइटोप्लाज्म एंड इट्स कंटेंट्स बट मोस्ट प्रोकैरियोटिक सेल्स डू नॉट कंटेन इंटरनल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स. The interior appears morphologically simple and the genetic material is localized in discrete region, the nucleoid, and usually is not separated from the surrounding cytoplasm by membrane. Okay? Got it? कोई problem हो, कोई भी कहीं भी पूछना हो कोई problem हो, आपको पूछ लेना, you may ask anything, okay? Okay. So, ये राइबोसोम्स सो द जेनेटिक मटेरियल इज राइबोसोम्स एंड लार्जर मास इज कॉल्ड इंक्लूजन बॉडीज. ठीक है अब क्या होता है राइबोसोम्स होते हैं और जो दूसरे मैसेस होते हैं सेल के अंदर द राइबोसोम्स एंड अदर राइबोसोम्स एंड अदर लार्जर मैसेस इज प्रेजेंट इज कॉल्ड इंक्लूजन बॉडीज एंड दे आर स्कैटर्ड. स्कैटर्ड मींस लाइक दे आर ये फैले हुए होते हैं स्प्रेड होते हैं स्कैटर्ड फॉर्म में ये बहुत पहले अलग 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 होते हैं. ठीक है about the cytoplasm. So many prokaryotes use flagella for locomotion. अब किसी भी सेल को मूवमेंट के लिए कोई भी सेल हो एनी सेल द मूवमेंट ऑफ सेल इज बाय द हेल्प ऑफ फ्लैजेला. ओके
So, and in addition, many are surrounded by a capsule or slime. They are external to the cell wall. यानी अब उस सेल वॉल को भी बचाने के लिए एक्सटर्नली क्लियर होती है, जिसको स्लाइम क्लियर कहते हैं या फिर उसको कैप्स्यूल कहते हैं. ओके, अब कैप्स्यूल और कैप्स्यूल और स्लाइम लेयर में क्या डिफरेंस है ये मैं आगे बताऊंगी. Is everything okay? Okay. Mahmudul Hasan, are you okay? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Yeah. Okay. I'm fine. What happened? Nothing, ma'am. Are you sure? Sure, ma'am. Sure, I'm sure. So, just look at the table 3.1. 3.1. Yeah. Okay. 3.1. Yeah. 3.1. Here is a prokaryotic structure and their function. These are the if you learn only this thing, you can clear your concept about cell structure. आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो. अगर आप लैपटॉप वगैरह पे कर रहे हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, कर सकते हो अपने साथ से. So plasma membrane is a selectively permeable barrier hai, mechanical boundary of cell hai, nutrient and waste transport hai, location of many metabolic processes hai. Yani plasma membrane ka kya function hota hai, wo permeable barrier hai. Ab barrier ka, ab kisi barrier ka kya kaam hota hai, jo external koi bhi pressure aata hai, koi bhi effect jo cell ke upar hota hai na, usko rokta hai, barrier ban jata hai. प्रोटेक्ट करता है. तो सेलेक्टिवली परमीएबल बैरियर है, मैकेनिकल बाउंड्री ऑफ सेल है, न्यूट्रिएंट और वेस्ट ट्रांसपोर्ट को और लोकेशन उसकी जो है, और मेटाबॉलिक प्रोसेस भी इसके जरिए होता है. अब मेटाबॉलिक प्रोसेस में क्या आता है, रेस्पिरेशन है और फोटोसिंथेसिस है. ओके, और डिटेक्शन ऑफ एनवायरमेंट क्यूज ऑफ कीमोटॉक्सिस. नेक्स्ट है गैस वैक्यूल. गैस वैक्यूल में क्या होता है, ये फ्लोटिंग में इन एक्वाटिक एनवायरनमेंट में काम करता है. ओके, ये एक एक्वाटिक एनवायरनमेंट में काम कराता है, यानी फ्लोट में हेल्प करता है गैस वैक्यूल. राइबोसोम्स किस में का क्या फंक्शन होता है, प्रोटीन सिंथेसिस. किसी भी सेल में प्रोटीन या किसी भी बॉडी में प्लांट सेल कहीं भी अगर प्रोटीन सिंथेसिस का प्रोसेस होगा तो वो किसकी मदद से होगा, विद द हेल्प ऑफ राइबोसोम्स. राइबोसोम्स का ये फंक्शन है. मैं आप सबसे कह रही हूँ, हाँ ठीक है, प्रोटीन सिंथेसिस से बार बार कह रही हूँ, इनका स्ट्रक्चर इनका फंक्शन अगर आपके समझ में आ गया तो आप इजीली इसका पेपर ले सकोगे. और मैं बहुत इजी करके दे रही हूँ, मुझे पता है आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता, आप लोगों पर ज्यादा बर्डन नहीं होता, बहुत से लोगों को इंटरेस्ट भी नहीं है माइक्रो में, तो उनकी जरा आसानी हो जाए. कुछ लोगों को बहुत बड़ा लगता है, बहुत मुश्किल लगता है, तो इसलिए उनके लिए आसानी हो जाए. अच्छा, इंक्लूजन बॉडीज. इंक्लूजन बॉडीज का क्या फंक्शन है, स्टोरेज ऑफ, स्टोर क्या करता है, कार्बन फॉस्फेट, कार्बन फॉस्फेट एंड अदर सब्सटेंसेस. ओके, एंड न्यूक्लियोइड होता है, न्यूक्लियोइड का क्या होता है, लोकलाइजेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल लाइक डीएनए. एग्जैक्टली, और न्यूक्लियोइड कहाँ पे होता है, न्यूक्लियस में होता है. न्यूक्लियोइड नाम से ही अंदाजा हो रहा है, इट शोज इट कम्स फ्रॉम द न्यूक्लियस. एंड पेरिप्लाज्मिक स्पेस, इट कंटेन्स हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स एंड बर्निंग प्रोटीन फॉर न्यूट्रिएंट प्रोसेसिंग एंड अपटेक. एंड पेरिप्लाज्मिक स्पेस का क्या काम करते हैं, जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है होता है इसके पास, जो प्रोटीन को बाइंड करता है, किस लिए, न्यूट्रिएंट प्रोसेस के लिए और अपटेक के लिए. यानी किसी भी सेल को न्यूट्रिएंट्स की जरूरत होती है, ठीक है ना, जैसे प्रोटीन्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, लिपिड्स हैं, फॉस्फेट्स हैं, जितने भी होते हैं प्रोसेस न्यूट्रिएंट के,
उसकी जो रिक्वायरमेंट होती है तो उसमें पेरिप्लाज्मिक स्पेस जो होता है ये काम करता है। मैम प्रोटीन सब्सटेंस बाइंड को उसका एक्टिव साइट जो है ना उसके से बाइंड करते हैं जो एक्टिव साइट है। ऑब्वियसली सब्सटेंस तो ऑन एक्टिव साइट है। बाइंड को एक्टिव साइट से बाइंड करते हैं। अच्छा सेल वॉल का क्या है? सेल वॉल प्रोवाइड्स शेप एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम ऑस्मोटिक स्ट्रेस एंड कैप्सूल एंड स्लाइम लेयर इज अ रेजिस्टेंट टू फेगोसाइटोसाइटोसिस एडहेरेंस टू द सरफेस। फिम्ब्रा एंड पिलाई क्या करता है? अटैचमेंट टू द सरफेस एंड बैक्टीरियल मेटिंग। फ्लैजेला स्विमिंग मोटेलिटी यानी स्विम करने में उसकी मूवमेंट में आप स्विम कह लो आप मूवमेंट कह लो तो उसकी मदद से मूवमेंट होती है फ्लैजेला के उसमें ऑर्गेनिजम्स में। एंडोस्पोर क्या करता है? सर्वाइवल अंडर हार्श एनवायरमेंटल कंडीशंस। एंडोस्पोर क्या करता है? जब बहुत हार्श कंडीशन आ जाती है यानी अनसुटेबल या अनफेवरेबल कंडीशन होती है या एटमॉस्फेयर ऐसा होता है एनवायरनमेंट में तो वो एक सेल को जिंदा रखने के लिए सर्वाइव करता है। ओके ओके एनी कंफ्यूजन? नो मैम। किसके जिंदा रखने के लिए सेल वॉल से? क्या मैं समझी नहीं, दोबारा पूछना। ठीक है मैम कंटिन्यू। नहीं नहीं आप क्या कह रहे हो पूछो मुझसे। नथिंग नो नथिंग। यू मे आस्क एनी प्रॉब्लम? नो मैम नो मैम। Okay. No, ma'am. Just look at this diagram. It's a cell wall. Morphology of prokaryotic cell. Okay. Okay. Just look at this. And this. It's a very simple diagram. Like this is a cell and inside the cell ribosomes and the outer membrane is a cell wall and inside the cell wall is a plasma membrane and nucleotide is the under okay and flagellum you may see flagellum and inside the nucleotide is a chromosome DNA. Just do practice for this diagram. Okay, the cell structure, bacterial cell structure. Okay. And next is the cell membrane. So cell membrane का क्या होता है? Membranes are an absolute requirement. अच्छा देखो ये तो है बहुत lengthy. मैं आपको पहले बता दूँ. ये इसमें बहुत lengthy लिखा हुआ है. सरसरी सा मैंने आपको बता दिया है. Okay. I have already told you like what's the concept of the cell and about the organelles of the cell and their structure and their function. And this is with seek detail, man. In this paragraph is a detailed form. Okay. So जो जो मुझे important लगा उसको मैंने highlight किया और मैंने आपको वो बता दिया. Okay. So cell membranes are an absolute requirement for all organisms. Cell must interact in a selective fashion with their environment and acquire nutrients and eliminate waste. They also have to maintain their interior in a constant, highly organized state in the face of external changes. So just highlight this. जो मैं पढ़ रही हूँ उसको highlight करो. The plasma membrane. Encompasses the cytoplasm of both prokaryotic and eukaryotic cells. Obviously, सी बात है. Obviously, cell membrane in both encompasses the cytoplasm of both eukaryotic and prokaryotic.
And the plasma membrane of the prokaryotic cells are particularly important. It is to retaining the cytoplasm. Okay, just highlight this thing. Okay, I have selected for you. Just highlight this. This is a key point. I think it's enough for you. Okay. Okay, ma'am. मैंने बहुत गुस्से बैठ के मैंने किया है जो मैं पढ़ती जा रही हूँ उसको हाईलाइट करती जो एग्जाम्स में भी ऐसी तरह ही पूछूंगी मैं सिर्फ सेलेक्टेड चीज है सो द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एज अ प्रोकैरियोटिक एंड द इम्पोर्टेंट इसका इम्पोर्टेंट क्या है रिटेनिंग द साइटोप्लाज्म एंड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑल्सो सर्व एज अ सेलेक्टिव परमिएबल बैरियर जो हम ऊपर पढ़ चुके हैं चार्ट में सेलेक्टिव बैरियर It allows a particular ion and molecule to pass either into or out of the cell. यानी ये क्या करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो अलाउ करता है पर्टिकुलर आयंस अब आयंस किसके होते हैं लाइक मैग्नीशियम पोटेशियम क्लोरीन जो भी सेल के अंदर मिनरल्स वगैरह मौजूद हैं उन आयंस को क्या करता है अलाउ करता है मॉलिक्यूल्स टू पास इन साइड द सेल्स और आउटसाइड द सेल Okay, and thus the membrane prevent the movement of other molecules. और ये क्या करता है cell plasma membrane prevent the movement of other molecules. और जो दूसरे molecules जो cell के अंदर मौजूद हैं जिनकी जरूरत होती है वो cell के अंदर से बाहर ना चले जाएं. Okay, they cannot come from inside to the outside due to the presence of Tell me, due to the presence of? Yes, ma'am. ये बाबा मैं कुछ पूछूँ मुझे जवाब दो ना क्या हो गया है समझ नहीं आ रहा है कुछ तो बोलो नहीं मैम तो बोलो ना क्या मैं सब क्वेश्चन पूछ रही हूँ yes, ma'am due to presence of cell membrane exactly due to the presence of cell membrane mahmudul hasan aapki taraf se koi response nahi aaya mujhe abdullahi aapki taraf se bhi nahi aaya mohammad ali zina aapki taraf se bhi nahi aaya all of you are okay okay ma'am yes ma'am mujhe lag nahi raha aise mujhe at least positive to response hona ओके मैम मेरी मेहनत पे ऐसे तो ना पानी फेरो नो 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 मैम कोई चांस ही नहीं है अच्छा अगर कुछ भी कह रही हो सकता है मेरे समझाने में थोड़ा सा वो हो क्योंकि इस वक्त मैं बहुत ज्यादा मेंटल स्ट्रेस में हूँ अगर फिर पूछ लेना कुछ भी हो ठीक है जरूर Because many substances cannot cross the plasma membrane without assistance. बहुत सी substances हैं जो plasma membrane को cross नहीं कर सकते क्यों without किसी की मदद के बगैर भी क्योंकि plasma membrane आ गया ना जो ions एक cell को जरूरत है उनको आने देंगे और जो extra है उनको बाहर निकाल देंगे लेकिन जो cell की requirement है cell की need है उसको बाहर नहीं जाने देंगे Okay. Next, क्या है? Transport system are used for such take as a nutrient uptake, waste excretion जो मैं ऊपर पढ़ चुके हम चार्ट में, and protein secretion. The prokaryotic plasma membrane, also is the location of variety of critical metabolic processes. Respiration, photosynthesis, and the synthesis of lipid and cell wall constituents. ये ऊपर चार्ट में हमने पढ़ा था ना किसका ये प्रोसेस इसका फंक्शन है ये हमने ऊपर चार्ट में पढ़ा था ये उसको डिटेल में लिखा हुआ है अगर आप लोग सिर्फ चार्ट भी कर लोगे इट्स एनफ फॉर ऑल ऑफ यू So the membrane contains special receptor molecules. That help prokaryote detect and respond to chemical in their surrounding.
तो इन इनमें क्या होता है कि स्पेशल रिसेप्टर्स होते हैं. ओके, प्रोकैरियोट्स द मेम्ब्रेन हैव अ स्पेशल रिसेप्टर्स व्हिच हेल्प्स टू प्रोकैरियोट्स टू डिटेक्ट एंड रिस्पॉन्ड टू केमिकल प्रोसेस इन द सराउंडिंग. यानी उनकी सराउंडिंग में जो भी केमिकल प्रोसेस हो रहा होता है उसको डिटेक्ट करने के लिए वो उसकी हेल्प करते हैं और उसको रिस्पॉन्ड करने के लिए. यानी अगर कोई ऐसी ऐसा हो रहा है जो उसको डैमेज करेगा या उसके लिए स्ट्रेसफुल होगा तो उससे अपने आप को बचाएगा. ओके, सो क्लियरली द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज एसेंशियल टू द सर्वाइवल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. फिर उसके बाद आ जाते हैं हम फ्लूइड मोसेक मॉडल ऑफ मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर. अब ये क्या चीज है? अब इसमें इन्होंने बताया कि एक साइंटिस्ट है जिसका नाम है सिंगर एंड निकोलसन. तो दो साइंटिस्ट हैं जिनके नाम है सिंगर एंड निकोलसन. इन्होंने क्या एक स्ट्रक्चर बनाया था एक मेम्ब्रेन का जिसका नाम था विच नेम इज द फ्लूइड मोसेक मॉडल. ओके, एंड डेट मेम्ब्रेन्स आर, इसको हाईलाइट करो, इसका स्ट्रक्चर बताना है, इसका फंक्शन बताना है, इसकी कंपोजिशन बतानी है, दैट्स इट, और कुछ नहीं है इसमें. हमेशा याद रखना किसी भी चीज का स्ट्रक्चर, फंक्शन, उसकी कंपोजिशन, इट्स इनफ फॉर द ऑर्गेनेल. सो इनका क्या है कि जो मेम्ब्रेन है आर लिपिड है, बायलेयर है, ठीक है, विद इन विच प्रोटीन, हाँ बायलेयर है जिसमें क्या होता है विद इन विच प्रोटीन फ्लोट and can be easily removed. अच्छा, ये bilayer lipid होता है जिसके अंदर क्या होता है protein जो होता है वो easily float कर रहा होता है, आराम से इधर से उधर जा रहा होता है और वो easily remove भी हो जाता है. कैसे remove होता है? Because they are soluble in aqueous solution. सबको नजर आ रहा है ना उसमें sheet पे? आप सबको नजर आ रहा है शीट पे? यस मैम आ रहा है. यस मैम आ रहा है. आवाज आ रही है मेरी? ओके, सो दे आर सॉल्युबल इन एक्वस सॉल्यूशन. ये सॉल्युबल होते हैं एक्वस सॉल्यूशन में एंड मेक अप अबाउट 20-30% ऑफ टोटल मेम्ब्रेन प्रोटीन. मेम्ब्रेन प्रोटीन जो होता है उससे बना होता है 20-30%. And about to 70-80% of membrane proteins are integral proteins. ठीक है, जो total protein है membrane की, अब इसकी composition बता रहे हैं, इस membrane की बता रहे हैं कि जो total protein है वो 20-30% से protein से बनी है और बाकी का 70-80% है remaining, तो वो protein जो क्या कहलाएगा, integral protein. And these are not easily extracted from membrane and are insoluble in aqueous solution when freed of lipid. लेकिन ये जब लिपिड से अलग हो जाता है तो ये easily ये insoluble है. जब ये aqueous solution में जाता है तो ये insoluble होता है. Insoluble होते हैं. So integral proteins की बात हो रही है, ठीक है? Integral proteins like a membrane है, lipids है, और ये hydrophobic है. Integral proteins can diffuse laterally in the membrane to new locations but do not flip flop or rotate through the lipid layer. यानी ये rotate नहीं होता लेकिन ये डिफ्यूज हो जाता है, फिर न्यू लोकेशन आ जाती है इसके, फिर डिफ्यूज हो जाता है, न्यू लोकेशन आ जाती है इजीली. इसके साथ ये प्रोसेस होता है. और कार्बोहाइड्रेट्स जो होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स अटैच होते हैं उसकी आउटर सरफेस सेल मेम्ब्रेन से, ठीक है, जिसके पास. अच्छा, इसका Thank you.
sorry. Hello? Yes, ma'am. Yes, ma'am. আরে ওই কাছে ওকে লেট মি শেয়ার এগেইন ওকে ওকে Can you hear me? Yeah, ma'am. Yes, ma'am. Can you hear me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. Can you hear me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, अच्छा अब ये cell membrane के yeah, the model is based on the study of eukaryotic bacteria cell. Next, prokaryotic cytoplasm. Next, is a prokaryotic. Yes. It's a next page 42 3.3. So the cytoplasm is bounded by the plasma membrane and contains inclusion bodies, okay, ribosomes and nucleides and plasmids. So cytoplasm mein kya cheeze maujood hoti hain, inclusion bodies hoti hain. Mujhe please aap log se request karni, mujhe aapko positive response do. साइटोप्लाज्म में क्या क्या चीजें होती हैं? Can you hear me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Can you hear me? Yes, ma'am. Okay. Yes. So cytoplasm, cytoplasm is bounded by the cell membrane and contains cytoplasm kya kya maujood hota hai? Ribosome, matlab nucleic acid. Plasmid. Inclusion bodies, plasmid. Yeah. Okay. देखो मुझे सबकी तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस आ रही है, महमूद हसन आपकी तरफ से भी, ठीक है मैम, और रकीबुल इस्लाम आपकी तरफ से भी. यस मैम. ओके. सो इट यूजुअली लाइक मेम्ब्रेन डीलिमिटेड ऑर्गेनल्स एंड इज वेरी लार्जली वाटर. अबाउट 70% ऑफ प्योर प्रोकैरियोटिक मास इज वाटर. Okay, takriban about 70% prokaryotic mass is water. Yes, and the plasma membrane and everything with is called the protoplasm. Or plasma membrane or sab kuch jo cytoplasm mein maujood hota hai usko kya kehte hain? Protoplast. Yes. So next is the inclusion bodies.
सो इंक्लूजन बॉडीज क्या होती हैं? इंक्लूजन बॉडीज ग्रैन्यूल्स, हाईलाइट करो सब मिलकर इसको, ग्रैन्यूल्स ऑफ ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक मटेरियल दैट आर क्लियरली विजिबल इन लाइट माइक्रोस्कोप आर प्रेजेंट इन द साइटोप्लाज्म. These bodies usually are used. These bodies usually are used for storage. Yeah, for storage of carbon compounds, inorganic substances, and energy. तो इन bodies का function क्या होता है? ये क्या इनका function होता है? ये used कब होते हैं? Storage. कार्बन कंपाउंड तब इनऑर्गेनिक एनर्जी जी, किसी भी सेल को एनर्जी जो देनी होती है तो वो इंक्लूजन बॉडीज अपने अंदर स्टोर करते हैं, तो फिर किसी भी सेल को एनर्जी मिलती है. सो और ये क्या करता है? रिड्यूस करता है ऑस्मोटिक प्रेशर को, ठीक है. एंड सम इंक्लूजन बॉडीज लाइक इन फ्री इन द साइटोप्लाज्म, और कुछ इंक्लूजन बॉडीज क्या करती हैं? इधर से उधर फिर रही होती हैं फ्रीली, उनको कोई काम नहीं होता, कोई जैसा वो नहीं, बस इधर से उधर फिर रही होती हैं वो, ठीक है. और कुछ बॉडीज जो हैं अदर इंक्लूजन बॉडीज आर एनक्लोज्ड बाय अ शेल, और जो बाकी की इंक्लूजन बॉडीज होती हैं वो शेल के अंदर एनक्लोज्ड होती हैं, ओके. और वो एनक्लोज्ड होती हैं अबाउट 2 to 4 mm थिक होती हैं. And which is a single layered and may consist of, which is of single layered होती है, or which may consist of a protein or a membrane structure composed of protein and phospholipids. Okay? और जो protein and phospholipids है, इसके structure में होती है, composed होती है किसकी? Protein and phospholipid. So the quantity. The quantity of inclusion bodies used. अब इसमें इनकी quantity का क्या करते हैं? The last line में देखो. The quantity of the inclusion bodies is used for storage varies with the nutritional status of the cell. Okay. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Just wait. Now come to the next, ribosomes. Okay, yes, ribosomes. इससे ज़्यादा मैं short नहीं कर सकती थी जितना मैंने बैठ के किया ना, आधी आधा lecture आप लोगों का मैंने mostly lecture मैंने hospital में बैठ के तैयार किया है. सिर्फ 2 घंटे के लिए घर जाती थी, वहाँ बैठ के तैयार करती थी, फिर वापस आती थी. आज एकदम से बता दी कि CT scan है, तो उस वजह से मुझे रुकना पड़ा. Okay, ribosomes. So when examined with the electron microscope, जब ribosomes को हम electron microscope में देखते हैं, तो क्या देखते हैं? The cytoplasm of prokaryotes is often packed with the ribosomes. तो cytoplasm जो होता है, वो किससे packed होता है पूरा? Ribosomes से. Ribosomes. Exactly. ये कौन जवाब दे रहा है? मोहम्मद अली जिना, आप जवाब दे रहे हो? बाकी क्यों नहीं दे रहे भाई? मैम हम लोग सुन रहे हैं. यस मैम. रकीबुल इस्लाम भी नहीं दे रहे हैं, शाकिन भी नहीं दे रहे हैं, अब्दुल अब्दुल्लाही बाकी भी नहीं दे रहे हैं. ये तो लगा कोई एफएम सुन रहा है, कोई अपना रेडियो चैनल चला रहा है. यस मैम. यस मैम. कोई रिस्पांस नहीं. शाकिन आरू मैम. नहीं, इतने मजे से यूं ऐड किया जो मैंने सुना. व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट महमूदुल? बाद में बताऊंगा. मैम यू कैरी ऑन. आई एम टॉकिंग अबाउट अब्दुल्लाही बाकी. यस मैम. कि ये कोई रिस्पांस नहीं कर रहे हैं, बस साकान में हैंड फ्री लगाया और बस क्लास में हां मजा आ रहा है, चल रहा है सब सर्कल. सिर्फ मोहम्मद अली
मोहम्मद अली जिना जो है ना सिर्फ ये रिस्पॉन्स बंदा ये बच्चा अच्छा बच्चा है ये रिस्पॉन्स दे रहे हैं, साकिन तो दे ही नहीं रहे, वो तो कैंप से पीछे ही चल गए, और आरिफ उल हक को पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, वो भी नहीं आ रहा है ना कोई रिस्पॉन्स कर रहा है। ribosomes are very complex structure. It's a very complex structure made up of both protein and ribonucleic acid. And what is a ribonucleic acid? RNA. Okay, they are the sites. They are the site of protein synthesis, and cytoplasmic ribosome synthesize protein designated to remain within the cell. Whereas plasma membrane associated ribosomes make proteins for transport to the outside. Is यहाँ outside तक को पूरे को highlight करो. जो जो मैं बोल रही हूँ ना इसमें से मैं MCQs भी पूछ सकती हूँ, fill in the blanks भी पूछ सकती हूँ, और question भी पूछ सकती हूँ. इसके अलावा कहीं से नहीं पूछूंगी. इतना क्लू दे दीजिए, इससे ज्यादा नहीं दे सकते. So, prokaryotic ribosomes are smaller. So, prokaryotic ribosomes are smaller than the ribosomes of eukaryotic cells. Prokaryotic ribosomes are called 70S ribosomes, have dimension of about 14 to 15 nm by 20 nm. And a molecular weight is the 2.7 million ribosomes. 70S. Okay. Okay. And constructed of a 50 and 30S subunit. It's a 70S, okay? And this is a 50S and 30. 50 plus 30. Is equal to 70S. Okay, so the next is the nucleoid. Difference between prokaryotes, the difference between prokaryotes and eukaryotes is the way their genetic material is packaged. So, nucleoid mein kya hota hai? Difference between usme kya hota hai? Sirf uske genetic material ke package mein hota hai. Eukaryotic cells have two or more chromosomes. Eukaryotic cells mein two or more chromosomes hote hain that contains within a membrane bounded organelles the nucleus. And prokaryotes mein kya hota hai? Lack of membrane hota hai. Delimited nucleus hota hai. Usme membrane nahi hoti isliye wo delimited nucleus hota hai. Prokaryotes mein kya hota hai? Iska difference aa raha hai prokaryotes and eukaryotes ka. और इसमें क्या है प्रोकैरियोट्स जो होता है प्रोकैरियोटिक क्रोमोसोम इज लोकेटेड इन एन इररेगुलर शेप. ओके, इररेगुलर शेप में प्रोकैरियोटिक क्रोमोसोम जो होता है वो लोकेटेड किस में होता है इररेगुलरली शेप्ड रीजन जिसको कहते हैं न्यूक्लियॉइड. इसका अदर नेम क्या है इसका न्यूक्लियर बॉडी और क्रोमेटिन बॉडी और न्यूक्लियर रीजन. ये तीनों नाम है इसके न्यूक्लियॉइड के. क्या है न्यूक्लियर रीजन क्रोमेटिन बॉडी एंड न्यूक्लियर बॉडी. सो मोस्ट प्रोकैरियोट्स कंटेन अ सिंगल सर्कल ऑफ डबल स्ट्रैंडेड डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड लाइक डीएनए. तो नेक्स्ट पैराग्राफ इट इज पॉसिबल टू आइसोलेट प्योर न्यूक्लियोइड्स. अब इसको किस तरह से प्योर न्यूक्लियॉइड को जैसे हम टेस्ट वगैरह करते हैं ना लाइक फॉरेंसिक लेबोरेटरीज में जो डीएनए टेस्ट वगैरह किए जाते हैं किसी का भी सैंपल लेके मैच करने के लिए
तो वो है कि प्योर न्यूक्लियोटाइड को हम कैसे आइसोलेट करते हैं, तो हम उसका केमिकल एनालिसिस करते हैं प्योरिफाइड न्यूक्लियोटाइड्स के लिए, जिसकी कंपोज क्या होता है, 60% डीएनए होता है एंड 30% आरएनए होता है एंड 10% प्रोटीन होता है। yeah. ये अब्दुल्लाही को क्या हो गया, समझ गया या उल्टे क्यों हो गए अब्दुल बाकी? यस मैं आपने कैमरा उल्टा कैसे मैं आप आप लोगों को तो ना यू सैल्यूट करना चाहिए, छोटे बच्चों को भी छोड़ दिया पीछे। जो वन क्लास के स्टूडेंट्स होते हैं ना उनको भी पीछे छोड़ दिया। यस मैम। सो यस मैम। सो इट इज पॉसिबल टू आइसोलेट प्योर न्यूक्लियोटाइड्स। केमिकल एनालिसिस क्या से होता है इसको हाईलाइट कर लो, के कंपोज ऑफ 60% डीएनए, 30% आरएनए एंड 10% प्रोटीन बाय बेयर। ओके नेक्स्ट इज क्लासमेट। एक्सेप्ट यस डायग्राम। Is a plasmid. So in addition to the genetic material present in the nuclei, prokaryotes and some yeast and other fungi contain extra chromosomal DNA molecules called plasmids. Yes. So plasmid, the next like plasmid play many important roles. Highlight karo is cheez ko bhi. एक तो इसकी डेफिनेशन होगी कि प्लाज्मिड क्या होता है, कि जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोइड में, और उसके अलावा जो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए सम डीएनए हां उसको कहते हैं प्लाज्मिड्स। ठीक है, ये होगी इसकी डेफिनेशन। उसके बाद आफ्टर 1 2 3 4 लाइंस छोड़ के देखो, लिखो प्लाज्मिड प्ले में इंपॉर्टेंट रोल, इसको हाईलाइट करो इन द ऑर्गेनिज्म। ठीक है, in the leaves of the organism. And next paragraph, plasmids are small double-stranded DNA molecules that can exist independently of the chromosomes. Both circular and linear plasmids have been documented, but most most known as a plasmid are circular. Next is plasmids are able to replicate autonomously, that is plasmid and chromosomal replications are independent. Single copy plasmid produce only one copy per host cell. Okay, plasmids are able to replicate autonomously. That is plasmid and chromosomal replications are independent, and single copy plasmid produce only per copy only one copy per host cell, and some plasmid are able to integrate into the chromosome and thus are replicate with the chromosome. So such plasmids are called episomes. And the plasmids are inherited stably during cell division. And next is the overview of bacteria cell wall structure. So after क्रिस्टिन ग्राम मैंने कल भी बताया था कि क्रिस्टिन ग्राम था जिसने ऑर्गेनिजम्स को कि ग्राम पॉजिटिव है ये ग्राम नेगेटिव है, इसलिए उसको ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव कहते हैं, तो साइंटिस्ट का नाम ग्राम था।
ठीक है, एक साइंटिस्ट था जिसका नाम है क्रिस्टियन ग्रैम, उसने क्या डेवलप किया था, ग्रैम स्ट्रेनिंग डेवलप की थी, यानी मुख्तलिफ डाइस थी, मुख्तलिफ कलर्स के केमिकल्स से जो कलरफुल थे उससे उसने प्रोसेस किया, तो उससे आइडेंटिफाई किया कि ये ग्रैम नेगेटिव कैसा है, ग्रैम पॉजिटिव कैसा है. So Gram strain in 1884, it soon become evident that most bacteria could be divided into two major groups based on their response to the Gram strain procedure. So Gram positive bacteria strain, जब उन्होंने staining की, staining क्या होता है, जब colorization करते हैं, तो Gram positive bacteria जब strain किया तो किस color का आया, purple. जब उसको स्टेन करने के बाद, ड्राई करने के बाद माइक्रोस्कोप में देखते हैं, माइक्रोस्कोप में देखने के बाद वो आया है पर्पल, पर्पल कलर का. और ग्रैम नेगेटिव किस कलर का है, पिंक या रेड कलर के. और ग्रैम पॉजिटिव सेल वॉल के बाद क्या होता है, कंसिस्ट ऑफ अ सिंगल 2280 nm थिक होमोजेनियस लेयर ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकिन लेनिंग आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. In contrast, the gram negative cell wall is quite complex. It has a periplasm different in gram positive and gram negative bacteria. These differences are pointed out in the more detail as ये तो हम पढ़ चुके हैं और आगे पढ़ लेंगे. अब क्या है gram, इसकी वही आगे peptidoglycan structure. अब peptidoglycan structure में क्या होता है, peptidoglycan is the anhydrase. The polymer contains two sugar molecules. Okay, peptidoglycan में क्या होता है, two sugar होते हैं, एक होता है N acetyl glucosamine. And second is the N acetyl muramic acid. Okay, and several different amino acids, and ठीक है, इसका बस ये structure है. Peptidoglycan का क्या structure है? इसका स्ट्रक्चर भी देख लो, नीचे बना हुआ है. नाउ कम टू द ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल. अच्छा, ग्राम सेल पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव सेल वॉल डिफरेंट होते हैं, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव के. तो ग्राम पॉजिटिव में क्या होता है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया नॉर्मली हैव सेल वॉल एंड कंपोज्ड प्राइमरी ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकिन, ठीक है. एंड पेप्टाइडोग्लाइकिन इन ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया ऑफन कंसिस्ट ऑफ पेप्टाइड इंटरब्रिज. ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल्स यूजुअली कंटेन लार्ज अमाउंट्स ऑफ, अब पेप्टाइडोग्लाइकिन में क्या होता है, ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल यूजुअली कंटेन लार्ज अमाउंट ऑफ पिकोइक एसिड, पॉलीमर्स ऑफ ग्लिसरॉल, पॉलीमर्स ऑफ ग्लिसरॉल और रिबिटॉल. ग्लिसरॉल लेते हैं या रिबिटॉल होते हैं, ठीक है. और ये ज्वाइन किससे होते हैं, फॉस्फेट ग्रुप से. ठीक है, ठीक है मैम. ओके, सो अमाइनो एसिड सच एज डी एलेनाइन और शुगर, D-alanine कह लो या sugar कह लो, such as a glucose are attached to the glycerol and ribitol groups. The picoic acids are covalently connected to the peptidoglycan itself or the plasma membrane lipids. They are called lipoticoic acid. इसको lipoticoic acid इसलिए कहते हैं कि ये peptidoglycan के साथ connected होता है. टिकोइक एसिड जो होता है वो पेप्टाइडोग्लाइकिन के साथ कनेक्टेड होता है कोवेलेंटली, और या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जो लिपिड होता है, ठीक है, उससे कनेक्टेड होता है. और टिकोइक एसिड अपीयर्स टू एक्सटेंड टू द सरफेस ऑफ द पेप्टाइडोग्लाइकिन. ओके, अब इसका फंक्शन क्या है, बट दे मे बी इम्पॉर्टेंट इन मेंटेनिंग द स्ट्रक्चर ऑफ द सेल वॉल.
टिकोइक एसिड का फंक्शन क्या होता है, ये मेंटेन रखता है इसके स्ट्रक्चर सेल वॉल को. अच्छा टिकोइक एसिड जो है वो ग्राम नेगेटिव में नहीं होता, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में नहीं होता. ठीक है, ग्राम पॉजिटिव, ग्राम पॉजिटिव होता है सर. ये भी मैं पूछ सकती हूँ कि कौन सा एसिड है जो ग्राम पॉजिटिव में है और ग्राम नेगेटिव में नहीं है और क्यों है, उसका स्ट्रक्चर क्या है. कि ये अमीनो एसिड से होते हैं, ये शुगर के साथ अटैच होता है, ग्लिसरॉल और रिबिट्रॉल के साथ होता है. ठीक है, अब हम करते हैं ग्राम नेगेटिव सेल वॉल. तो ग्राम नेगेटिव सेल वॉल जो होता है मच कॉम्प्लेक्स होता है देन ग्राम पॉजिटिव वॉल. अच्छा, द थिन पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर होती है टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड बाउंडेड ऑन द अदर इंसिडेबल. अच्छा नेक्स्ट है, द पेरिप्लाज्मिक स्पेस ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया इज ऑल्सो स्ट्रिकिंगली डिफरेंट फ्रॉम द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया. इट रेंजेस इन विड्थ 1 nm टू एज ए ग्रेटर 71 nm. सो वेन सेल वॉल डिस्ट्रप्टेड, तो अब इसमें क्या होता है देखिए कि जब सेल वॉल डिस्टर्ब्ड होती है केयरफुली तो उसको रिमूव हो जाता है बगैर किसी डिस्टर्बेंस के. ठीक है, ठीक है, ओके. अच्छा, सम पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन्स आर इन्वॉल्व इन एनर्जी कन्वर्जन. देखो उससे आगे वाली लाइन में पेरिप्लाज्मिक एंजाइम एंड पेरिप्लाज्मिक एंजाइम्स एंड अदर प्रोटीन्स आर रिलीज्ड. इसमें क्या होता है, पेरिप्लाज्मिक एंजाइम्स और प्रोटीन्स जो होते हैं वो रिलीज होते हैं और कुछ पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन्स जो होते हैं पार्टिसिपेट किसमें करते हैं, न्यूट्रिएंट इक्वेशंस में, जैसे हाइड्रोलिटिक है. ठीक है, और कुछ पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन्स वो कहाँ किसमें इन्वॉल्व होते हैं, एनर्जी कन्वर्जन में, जैसे डीनाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया जो होता है वो क्या करता है, कन्वर्ट नाइट्रोजन को कन्वर्ट किसमें करता है, नाइट्रोजन गैस में. नाइट्रोजन गैस, ठीक है. जो पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन जो होते हैं उनका क्या काम होता है, वो इन्वॉल्व होते हैं एनर्जी कन्वर्जन में. ठीक है, अब एनर्जी क्या है कि कुछ बैक्टीरिया होते हैं जैसे वेस्ट प्रोडक्ट होता है या डेड ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं तो उसमें नाइट्रोजन को किसमें कन्वर्ट करते हैं, नाइट्रोजन गैस में. एंड अदर पेरिप्लाज्मिक प्रोटीन्स आर इन्वॉल्व किसमें होते हैं, पेप्टाइडोग्लाइकन सिंथेसिस में भी होता है. ठीक है, नाउ कम टू द नेक्स्ट. कैप्स्यूल्स एंड स्लाइम लेयर. ठीक है, कैप्स्यूल एंड स्लाइम लेयर. सो सम प्रोकैरियोट्स हैव अ लेयर ऑफ मटेरियल लेनिंग आउटसाइड द सेल वॉल. दिस लेयर हैज डिफरेंट नेम्स डिपेंडिंग ऑन इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स. When the layer is well organized and not easily washed off, it is called capsule. अब क्या होता है, बहुत सी different layers होती हैं depending on. अच्छा, अब इसमें क्या होता है, कुछ लेयर्स होती हैं डिफरेंट नेम्स के साथ होती हैं. अब जब वो लेयर जो होती है वेल ऑर्गेनाइज्ड होती है लेकिन वो इजीली वॉश ऑफ भी हो जाती है. और ये कैप्सूल कहाँ पर होता है, कैप्सूल कहाँ पर होता है, आउटसाइड ऑफ सेल, आउटसाइड ऑफ द सेल वॉल. ओके, आउटसाइड ऑफ द सेल वॉल. तो जो इजीली ये वॉश ऑफ नहीं हो सकता, ये लेयर इज वेल ऑर्गेनाइज्ड होती है, ये पूरी एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है और यानी कितना भी एक्सर्ट प्रेशर हो जाए ये डिसॉल्व या वॉश नहीं होता, तो इसको क्या कहते हैं, कैप्स्यूल. ठीक है,
It is a slant. A slant layer कब बोलते हैं? It is a slant layer when it is a zone of diffuse unorganized material that is removed easily. जब ये इसका जोन डिफ्यूज हो जाएगा अनऑर्गेनाइज होती है क्योंकि एकदम से तो कोई चीज ऑर्गेनाइज नहीं होती ना, एकदम से कोई भी चीज ऑर्गेनाइज नहीं होती. तो जब ये ऑर्गेनाइज होती है ऐसा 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 उस तरफ जा रही होती है, तो जब ये ऑर्गेनाइज मतलब ये एक जब इनिशियल स्टेज पे होती है इन्हें किसी भी तरह वो डिफ्यूज भी हो सकती है, खत्म भी हो सकती है, डैमेज भी हो सकती है, रप्चर भी हो सकती है, रिमूव भी हो सकती है. ठीक है, तो उस स्टेज से क्या कहेंगे? स्लाइम लेयर. ठीक है, when the layer consists of a network of polysaccharides extending from the surface of the cell, it is referred to as a glycocalyx. Okay, network capsules are clearly visible in light microscope when negative stains or special capsule stains are employed. They also can be studied in electron microscope. ठीक है, लाइट माइक्रोस्कोप और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में भी हम इसको स्टडी कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट इज द फ्लैजेला. फ्लैजेला, सो मोस्ट मोटाइल प्रोकैरियोट्स हैं ये. मैं पहले मैंने चार एक सेकेंड होल्ड कर. जी जी, लेट में क्या हुआ है? वो मेरे पास कॉपी है उसकी, वो तो आज ही मैंने बात कर ली थी नीचे. हाँ. तो उसकी मेरे पास व्हाट्सएप पे है. व्हाट्सएप अब मैं बोल देता हूँ, पूछ लेता हूँ. मैं उसको गई थी, वो नमाज के लिए गए थे. हाँ. हाँ, मैं अभी बस आधे घंटे में जाके दिखा देना जी, आज ही करवा देना. आज ही करवा, मैंने उनसे बात कर ली है जी. मैं उनसे कही ना एक घंटे के बाद आज उनको दे दूंगी. I'm sorry, who's a staff again? I'm sorry. So flagella, most motile prokaryotes moved by use of flagella, like a thread-like locomotor appendages, extending outward from the plasma membrane and the cell wall. अब ये होता कहाँ है? ये motile obviously इसकी movement के लिए use होता है. कोई भी मोटाइल प्रोकैरियोट्स जो होते हैं जो मूव करते हैं वो कैसे मूव फोर्थ करते हैं? फ्लैजेला की मदद से. और ये थ्रेड लाइक धागे की तरह थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, अपेंडिजेस होते हैं इसकी. ठीक है, और ये कहाँ से आते हैं? आउटवर्ड्स फ्रॉम द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड द सेल वॉल, यानी सेल वॉल के भी आउटसाइड पे होते हैं. Bacterial flagella are the best studied in the focal research. Bacterial flagella are cylinder, rigid structure about 20 nm across and up to 20 micrometer long. Flagella are so thin and they cannot be observed directly with the bright field microscope, but must be stained with a special technique designed to increase the thickness. So I think it's enough for flagella. कि बस सिंपल से ये कि ये जो होता है ये कहाँ सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन के आउटसाइड से अराइज होता है और इसकी मदद से कोई भी ऑर्गेनिज्म ये प्रोकैरियोट्स होते हैं वो मूव कर सकते हैं फ्रॉम वन प्लेस टू, यानी मूवमेंट ऑफ द ऑर्गेनिज्म थ्रू फ्लैजेला. नाउ कम टू द नेक्स्ट, flagellar movement. Prokaryotic flagella operate differentially from eukaryotic flagella. Eukaryotic flagella flex and bend, resulting in a whiplash that moves the cell. Okay, and the filament of prokaryotic flagella is in the shape of a rigid helix and the cell move when this helix rotate like a propeller on a boat. The flagellar motor can rotate very rapidly. इसमें क्या होता है, एक rigid helix type structure होता है, तो वो helix जो rotates करता है एक propeller movement में, जैसे boat पे, जैसे flagella यू boat के इर्द-गिर्द देखते नहीं, यू यू करके move करते fins की तरह, something like that.
ओके जब उसकी मूवमेंट रोटेशन में होती है ना, यू रोटेट होता है, तो जिस तरह बोट बोट देखी है ना आप लोगों ने, बोट जैसे चलती है उसको यू यू करके चलाते हैं, yes, उसी तरह से फ्लैजिलस जो होते हैं वो यू यू रोटेशन में मूव करते हैं, जिसको क्या कहते हैं, फ्लैजिलर रोटेशन. द डायरेक्शन ऑफ फ्लैजिलर रोटेशन डिटरमाइंस द नेचर ऑफ बैक्टीरियल मूवमेंट. अब उसकी जो रोटेशन होती है ना वो किसको डिटरमाइन करती है, किसको आइडेंटिफाई करती है, उसकी नेचर को, किसी भी बैक्टीरिया की मूवमेंट. नाउ come to the next chapter 4. Let me show you. Chapter 4. Okay. Achha. Ye jitni definitions hain isme. RMs and Golgi bodies, apparatus, or microtubules, mitochondria, nuclear envelope, flagellum, ये सब पढ़ लेना, ठीक है? Okay. इतने फर्मबरदार बच्चे हो तुम. एक मिनट हाँ, एक मिनट. Organelles are intracellular structure that perform specific. What's going on there? Organelles are intracellular structure that perform a specific function in cells analogous to the function of the organs in the body. Okay, what is organelles? Organelles kya hote hain? Organelles ek intracellular structure hai jo perform karte hain specific function in the cell. Okay, analogous to the function of the organs in the body. So next is the eukaryotic membrane. अच्छा ये दो questions आ रहे हैं, ये पूरा अच्छा questions जो है ना, एक चीज जो questions हैं वो इसमें जो questions हैं ना उनको consider करके उनके answer search out करना, ठीक है? ये आप लोगों का assignment है, समझ के अच्छी तरह करके करना. समझ रहे हो ना आप लोग मेरी बात? इसमें जो क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, क्वेश्चंस जो लिखे हैं इसमें, जस्ट हेलो. हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं अभी क्लास ले रही हूँ, ठीक है? तुम्हारा मैं हॉस्पिटल में ही हूँ और मैं क्लास ले रही हूँ, अभी बाद में बात करती हूँ. नहीं अभी नहीं आओ, बाद में आना, ठीक है बेटा? मैं नमाज सुनते गए ना इन्हें और फिर हम मास्टर ने देखा है और फिर तो नमाज सुनते काम मारी गई थी. ओके सॉरी वो एक कॉल आ गई थी जरा. सो यूकैरियोटिक मेम्ब्रेन्स. सो इन यूकैरियोट्स the major membrane lipids and phosphoglycerides, spongiolipids and cholesterol. ab eukaryote usme to humne prokaryote ka padh liya tha. ab eukaryote mein kya hota hai, eukaryote ki jo membrane hoti hai wo lipid ki hoti hai, phosphoglycerides ki hoti hai, spongiolipids ki hoti hai aur cholesterol ki hoti hai.
or the distribution of these lipids is asymmetric, and lipids in the outer monolayer differ from those of the inner monolayer. Although most lipids in individual monolayers mix freely with each other, there are microdomains that differ in lipids and protein composition. One such microdomain is the lipid raft, which is enriched. Acha, what is the lipid? Isko highlight karo. Lipid raft. What is the lipid raft? Which is enriched in cholesterol and lipids with main saturated fatty acids. Okay, it is enriched with cholesterol and saturated fatty acids, including some sphingolipids. The lipid raft spans some membrane bilayer and lipid in the adjacent monolayer interact. Lipid rafts appear to participate in a variety of cellular process. Ab lipid rafts kya kaam karte hain, its function kya hai inka, appear to participate in a variety of cellular process. Or what is the cellular process? Cell movement and signal transduction. Okay. So they may also involve in the entrance of some viruses into the host cell, and the assembly ना कहाँ से आती है, कहाँ से जाती है, समझ में दे क्या हुआ, कोई प्रॉब्लम हो रही है? नो मैम, मैं जो लाइन पढ़ रही हूँ आप लोगों से पिक कर रही हूँ ना, जो मैं बता रही हूँ? यस यस. ओके, so they also may involve in the entrance of some viruses. He also can involve for the entrance of viruses into the host cell and assembly of some viruses before they are released in from the host cell. Aur usko assemble karta hai, yani wo body mein aata hai, usko replication wagera karta hai. Acha, phir eukaryotic cytoplasm. Cytoplasm dono mein to prokaryote mein bhi hota hai, eukaryotes mein bhi hota hai. Theek hai, ye cell structure hai. Eukaryotic cytoplasm mein kya hota hai? The cytoplasm is one of the most important and complex part of cell wall. It consists of four liquid components of cytosol. Acha, acha, ek cheez dekho. Table 4.1. Table 4.1. प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ओके, मैकेनिकल सेल बाउंड्री. प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है? मैकेनिकल सेल बाउंड्री, सेलेक्टिवली परमेबल बैरियर है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, मेडिएट्स है सेल सेल इंटरेक्शन है, एंड एडिशन ऑफ टू सरफेस है. साइटोप्लाज्म क्या करता है? एनवायरमेंट फॉर अदर ऑर्गेनिज्म है. लोकेशन मे बी लोकेशन ऑफ many metabolic processes. Microfilaments, intermediate filaments and microtubules. Microfilaments, intermediate, iska kya hota hai, cell structure and movement from the cytoskeleton. Endoplasmic reticulum, transport of material, protein and lipid synthesis. Ye iske function hai. Endoplasmic reticulum ko ER bhi kehte hain. Isse kya kaam hota hai? Iska function hai transport of material, koi bhi material hai, और प्रोटीन और लिपिड सिंथेसिस का. राइबोसोम्स क्या काम करता है? प्रोटीन सिंथेसिस. गॉल्जी एपरेटस क्या काम करते हैं? पैकिंग एंड सेक्रेशन ऑफ मटेरियल फॉर वेरियस पर्पसेस लाइक लाइसोसोम फॉर्मेशन. लाइसोसोम्स क्या करता है? इंट्रासेलुलर डाइजेशन. माइटोकॉन्ड्रिया एनर्जी प्रोडक्शन थ्रू यूज ऑफ ट्राइकार्बोलिक एसिड साइकिल.
electron transport, oxidative phosphorylation and other pathway. Chloroplast क्या काम करता है? Chloroplast जो हम पढ़ चुके हैं plants में भी कि photosynthesis का काम करता है. Trapping light energy को लेता है और form करता है carbohydrate and कहाँ from carbon dioxide and water. Nucleus का क्या काम होता है? Repository for genetic information and control center for cell. Nucleus का क्या काम होता है? Ribosomal RNA synthesis करता है. अब ribosomal RNA को क्या कहेंगे short form में? RRNA. Good. ये किसने जवाब दिया? ये किसने जवाब दिया है मुझे भी? अब्दुल बाकी. अब्दुल गुड. अच्छा सेल वॉल एंड पेलिकल क्या करते हैं? स्ट्रेंथ देती है सेल वॉल एंड पेलिकल. सेल वॉल का क्या काम होता है? स्ट्रेंथ देता है और शेप देता है सेल को. सीली और फ्लैजिला क्या करते हैं? सेल की मूवमेंट में हेल्प करता है. और वैक्यूल क्या करता है? टेम्पररी स्टोरेज करता है. वैक्यूल टेम्पररी स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्ट एंड डाइजेशन लाइक फूड वैक्यूल. और वाटर बैलेंस करता है यानी कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स का. अब मुझे बताओ इसको डिटेल में पढ़ना है या इतना ही काफी है? अब आप लोग जो मुझे बता दो बस ये याद डिटेल में. इसको डिटेल्स लगेगा. इसको डिटेल्स लगेगा. इसकी डिटेल पढ़ाऊं? इम्पोर्टेंट है. इम्पोर्टेंट तो पूरा माइक्रो है. नो मैम ये इम्पोर्टेंट वो इम्पोर्टेंट नहीं है. देखो मैं सिर्फ वो पढ़ा रही हूँ जो मुझे कोर्स टाइटल दिया गया है. जो आप लोगों का कोर्स टाइटल है मुझे जो दिया गया है ना मैं वही पढ़ा रही हूँ. ठीक है उसमें से भी मैं बहुत फंक्शन उसका स्ट्रक्चर उनकी कंपोजिशन ये तीन चीजें इम्पोर्टेंट होती है. ये आप लोग खुद स्टडी करोगे या मैं पढ़ा दूं? जो आप बोलो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है मैम हम लोग पढ़ लेंगे. आप लोग आपस में कोऑर्डिनेट कर लो मुझे बता दो अगर मुझे करना है क्योंकि इसका सिर्फ स्ट्रक्चर है फंक्शन है और इसकी कंपोजिशन बस ये तीन चीजें करनी चाहिए. आप किसी भी बुक से उठा लो कोई बुक ना भी उठाओ इंटरनेट पे सर्च करो स्ट्रक्चर ऑफ यूकैरियोटिक सेल स्ट्रक्चर ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल आपको मिल जाएगा उसका आंसर इन दी फॉर्म ऑफ फ्लोचार्ट. बस उसकी कंपोजिशन तीन चीजें याद रखना स्ट्रक्चर कि उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है और जो प्रोटीन की फॉर्मेशन होती है अगर प्रोटीन से बनी होती है मेम्ब्रेन्स वगैरह तो उसके नाम और कोई भी चीज अगर ऐसी है जिसकी कंपोजिशन आती है उसकी कंपोजिशन ठीक है और उसका फंक्शन और कंपोजिशन. हाँ भाई स्ट्रक्चर आपको डिटेल में मिल जाएगा स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन ठीक है और ये जो चार्ट है ना इस चार्ट में आपको फंक्शन मिल जाएगा. मैं ज्यादा लंबा चौड़ा एक लाइन में लिख दो फंक्शन. ये जो दो चार्ट मैंने बताया ना ये दो चार्ट अच्छी तरह याद कर लो जहन में बिठा लो तो मैं आपको नाम और फंक्शन पता चल जाएगा बस फिर उसका स्ट्रक्चर सिर्फ वो रह जाएगा और मेरे ख्याल से स्ट्रक्चर भी इसके लिखे हुए इसमें कि कहाँ प्रेजेंट है सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट है सेल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है जैसे फ्लैजिला है वो सेल मेम्ब्रेन और सेल वॉल से बाहर की तरफ जा रहा है निकल रहा है वो मूवमेंट में काम आते हैं. ठीक है अब इसमें क्या हो गया एक हो गया कि कहाँ पर इसकी लोकेशन पता चल गई कि सेल फ्लैजिला एग्जाम्पल देने समझाने के लिए इसी तरह एग्जाम में भी पूछ सकती हूँ. फ्लैजिला कहाँ से होते हैं आउटसाइड द सेल वॉल. ठीक है इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है इसका धागे की तरह तागे की तरह होता है थ्रेड की तरह. नंबर थर्ड क्या है इसका फंक्शन क्या है ये मूवमेंट करता है
उसकी मूव हेल्प करता है मूवमेंट में किसी भी सेल की, और रोटेशन में मूव करता है जैसे बोट मूव करती है ना, लाइक दिस समथिंग लाइक दिस रैपिडली रैपिडली. ये तीन चीजें आ रही, इसी तरह सबके बारे में लिखना है. शॉर्ट में मैंने बता दिया है वो है, और क्वेश्चंस इसमें दिए हुए हैं उसको भी पढ़ लेना. अब जैसे इसके क्वेश्चन देखो इसी में, व्हाट आर, देखो इसमें क्वेश्चन नंबर 2 क्या लिखा हुआ है, व्हाट आर लिपिड ट्रॉफ्स एंड व्हाट रोल्स डू दे प्ले इन यूकैरियोटिक सेल्स. बात आ वही आ गई ना, व्हाट आर लिपिड ट्रॉफ्स. अब लिपिड ट्रॉफ्स क्या है, इसका स्ट्रक्चर क्या है क्या चीज, ये बताना है, और व्हाट रोल्स डू दे प्ले, और इसका फंक्शन क्या है. ठीक है ओके. नहीं मुझे बता दो अगर पढ़ा दूं आगे, या तुम आप लोग खुद कर लो. नहीं लगेगा, नहीं लगेगा. मैं पढ़ा दूं? नो मैम नो, कर लोगे आप लोग? हम लोग कर लेंगे. Are you sure? Don't worry. मैंने ऑलमोस्ट इतना बता तो दिया है. अच्छा गोल्जी बॉडीज और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये तो बहुत शॉर्ट शॉर्ट है. ठीक है बल्कि मैं बता देती हूँ, मैं फिर सेटिस्फाई रहूंगी, मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रही हूँ सर, मैं नहीं छोड़ सकती. ये ऊपर का तो चलो, ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनेल्स का तो पढ़ लिया. ठीक है ना. अच्छा इसमें नीचे और गोल्जी बॉडीज में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या है, ईआर है, इज एन इररेगुलर, ये छोटा शॉर्ट है. हम लोग कर लेंगे. आर यू श्योर मैम? श्योर मैम, यू आर श्योर? देखो मुझे अच्छा रिजल्ट चाहिए. ओके मैम, शुड आई रेस्पॉन्स करो यस और नो? ओके मैम, वी विल रीड इट. श्योर बात है, मैं समझ नहीं आ रहा क्या कह रहे हो. नहीं लगेगा, हम पढ़ लेंगे. ओके अच्छा, फिर लाइसोजाइम भी पढ़ लेना. ठीक है okay. लाइसोजाइम का सिर्फ ये पैरा पढ़ना है, सिर्फ एक पैराग्राफ जो लाइसोजाइम की हेडिंग जो डली है ना, लाइसोजाइम्स आर फाउंड यहाँ से लेके पंपिंग पोर्शन इनटू द इंटीरियर, बस यहाँ तक पढ़ना है. ठीक है ठीक. अच्छा ये एंडोसाइटिक पाथवे और बायोसिंथेटिक सेक्रेटरी ये छोड़ दो, ये नहीं पढ़ना, इसको छोड़ देना. ठीक है हाँ, एक मिनट में बता दूं ताकि फिर उसको पढ़ लो. गोल्जी बॉडीज पढ़ लेना, गोल्जी एपरेटस, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ लेना. ठीक है अच्छा, ये साइटोप्लाज्म के बारे में पढ़ लेना, ये इंटरमीडिएट फिलामेंट्स माइक्रोट्यूब्यूल्स, सिर्फ इसके जो तीन पॉइंट्स है सिर्फ सिलेक्टेड सिलेक्टेड. शॉर्ट नोट. हाँ शॉर्ट शॉर्ट. ठीक है और ये बायोसिंथेटिक सीक्रेटरी पाथवे इसको छोड़ देना, ये नहीं पढ़ना, पाथवे नहीं लगेगा. पाथवे नहीं लगेगा. अच्छा उसके बाद न्यूक्लियस पढ़ लेना. ठीक है अच्छा, न्यूक्लियस में भी जो जहाँ से न्यूक्लियस शुरू हो रहा है और उस पैराग्राफ के आखिर तक हाईलाइट करो. ठीक है फिर उसके बाद हम नीचे आओगे तो नीचे जो सेकंड पैराग्राफ शुरू हो रहा है, ऑफन द मोस्ट नोटिसेबल, देखो लिखा हुआ है स्ट्रक्चर विद इन द न्यूक्लियस इज द न्यूक्लियोलस. हाँ लिखा है ना. हाँ यहाँ से हाईलाइट करो. ठीक है यहाँ से हाईलाइट करके और नेक्स्ट नेक्स्ट उस पे देखो लिखा है ना सब यूनिट्स और इमैच्योर राइबोसोमल सब यूनिट्स. देन लीव द न्यूक्लियस. हाँ हाँ न्यूक्लियस बस यहाँ तक कर लेना. ठीक है
यूकेरियोटिक राइबोसोम्स कर लेना ये पूरा पैराग्राफ द यूकेरियोटिक राइबोसोम से लेके माइटोकॉन्ड्रिया यूकेरियोटिक ऑर्गेनेल सच एज अ माइटोकॉन्ड्रिया जो लास्ट में ये लिखा हुआ है यस मैम इसको पढ़ लेना ठीक है नेक्स्ट जो है माइटोकॉन्ड्रिया देखो माइटोकॉन्ड्रिया या माइटोकॉन्ड्रिया का हाईलाइट करो फाउंड इन मोस्ट यूकेरियोटिक सेल्स है Yeah. Found in most eukaryotic cells से लेके major हाँ अच्छा next है इसमें नीचे देखो जहाँ इसका लिखा है ना इसका structure लिखा है major approximately 0.3 to 1.0 micrometer micrometer by 5 to 10 micrometer हाँ बस यहाँ तक कर लो ठीक है फिर next page पे हाँ फिर next उस पे आओ The mitochondrion is bounded by two membranes. The outer mitochondrial इसका structure है. ठीक है? ये इसके composition में आ गया है. ये Christie तक कर लेना. ये called किस? अच्छा फिर एक line और कर लेना ये. The shape of Christie differ in mitochondria from various species. ठीक है? फिर उसके बाद next paragraph में आओ. Each mitochondrial compartment is different from others. In chemical and enzymatic composition. आया नजर? हाँ. Each mitochondrial compartment is different from the others in chemical and enzymatic composition. Mitochondrial membrane. ठीक है? ये पूरा paragraph कर लेना. Catabolism. हाँ, ये नीचे तक आ रहा है ना? ATP and D. नहीं. हाँ ये पूरा कर लेना नीचे द माइटोकॉन्ड्रिया यूज्ड इट्स डीएनए एंड राइबोसोम सिंथेसिस इन इट्स प्रोटीन ठीक है एक यहाँ तक करना ठीक है फिर उसके बाद नीचे लास्ट लास्ट लाइन देखो इसकी लास्ट लाइन माइटोकॉन्ड्रिया रिप्रोड्यूस बाय बाइनरी फिजन और रिप्रोडक्टिव प्रोसेस मोस्ट बैक्टीरिया हाँ इसको हाईलाइट कर लो ठीक है फिर नेक्स्ट है क्लोरोप्लास्ट ठीक है हाँ क्लोरोप्लास्ट पूरा पूरा क्लोरोप्लास्ट पूरा करना ठीक है फुल हाँ क्लोरोप्लास्ट पूरा करना अच्छा फिर आ जाएगा सेल कवरिंग एक्सटर्नल सेल कवरिंग ठीक है सेल कवरिंग क्या सेल वॉल सेल वॉल को अपनी वर्डिंग में लिख देना हाँ सेल वॉल को अपनी वर्डिंग में लिख देना उसका फंक्शन क्या है और किस चीज से बना है वो पेप्टाइडोग्लाइकिन से बना हुआ है उसका फंक्शन है प्रोटेक्ट करता है सेल को फ्रॉम एक्सटर्नल स्ट्रेस से और इट इज द आउटर लेयर ऑफ द सेल सिंपल ठीक है अपनी वर्डिंग में कर लेना अच्छा हाँ फिर नेक्स्ट आ जाएगा फ्लैजिला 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 पूरा पूरा कर लेना ठीक है ठीक है ओके मैम सिलियम अच्छा flagella. अच्छा एक मिनट अब एक और चीज देखो 4.2 टेबल 4.2 कंपैरिजन ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल्स एंड यूकैरियोटिक सेल्स देखो ना लिखा हुआ और ये चार्ट कर लेना बस ठीक है कंपेयर ये चार्ट है ना हाँ यस मैम हेलो यस मैम ये प्रोकैरियोटिक सेल एंड यूकैरियोटिक सेल है ना ये कंपैरिजन ये पूरा चार्ट okay, देख लेना ओके मैम ठीक है ठीक है ओके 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 अल्लाह हाफिज Assalamualaikum. Assalamualaikum, ma'am. Allah Hafiz. Assalamualaikum, Allah Hafiz.